भाई और बहनों, क्या आप जानते हैं खांसी क्या है? खांसी एक रिफ्लेक्स है जो आपके महत्वपूर्ण वायु मार्गों को परेशान करने वाली चीज़ों और बलगम से साफ करने में मदद करती है। ये परेशानी वाली हो सकती है, लेकिन आमतौर पर यह इस बात का संकेत होता है कि आपका शरीर खुद को ठीक करने की कोशिश कर रहा है। खांसी होने के कई कारण होते हैं, जिसमें सर्दी, जुकाम, एलर्जी, पोस्ट नेजल ड्रिप्स और कुछ दवाइयाँ भी शामिल हैं। इनको कम करने के लिए यहाँ कुछ उपाय दिए गए हैं, जैसे शहद, भाप लेना, गर्म तरल पदार्थ का सेवन करना, नमक के पानी का गरारा करना और हो सके तो अपना सिर ऊंचा रखना। इसमें शहद बड़ी कारगर हो। खांसी के लिए शहद एक आजमाया हुआ उपाय है। 2018 के एक अध्ययन में पाया गया है कि बच्चों में खांसी से राहत दिलाने के लिए शहद एक सुखदायी पदार्थ है। इसका मतलब यह है कि यह गले को ढक लेता है और जलन से राहत दिलाता है। खांसी के लिए शहद का उपयोग करने के लिए 1 से 2 चम्मच शहद को गर्म पानी या हर्बल चाय में मिलाएं। हालांकि बोtulism के खतरे के कारण 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद नहीं दिया जाना चाहिए। खांसी में बहुत ही कारगर मानी जाती है। भाप लेने से बलगम को ढीला करने और उसे बाहर निकालने में आसानी हो सकती है। घर पर भाप थेरेपी लेने के लिए एक बड़े बर्तन में गर्म पानी भरें, उसमें सिर पर तौलिया डालें और बर्तन के ऊपर झुक जाएं। एक बार में 5 से 10 मिनट के लिए भाप लें। आप अतिरिक्त राहत के लिए पानी में कुछ बूंद आवश्यक तेल जैसे यूकेलिप्टस या मेंथॉल मिला सकते हैं। गर्म तरल पदार्थ पीने से, जैसे हर्बल चाय, शोरबा या नींबू के साथ गर्म पानी, गले की खराश को शांत करने और बलगम को ढीला करने में मदद कर सकती है। नमक के पानी से गरारे करने से बलगम को ढीला करने और गले में सूजन को कम करने में मदद मिल सकती है। नमक के पानी का घोल बनाने के लिए 1 से 2 चम्मच को 8 औंस गर्म पानी में मिलाएं, कुछ सेकंड के लिए गरारे करें और फिर थूक दें। अपना सिर ऊंचा रखने से भी खांसी में राहत आती है। अक्सर रात में आपकी खांसी ज़्यादा बढ़ जाती है और अतिरिक्त तकियों की मदद से अपने सिर को ऊंचा रखने की कोशिश करने से खांसी में राहत होती है। इससे आपके साइनस से बलगम निकलने में मदद मिल सकती है और पोस्ट नेजल ड्रिप्स को रोका जा सकता है। ऐसे कीटाणुओं को फैलने से रोकने के लिए बार बार हाथ धोएं। परोक्ष धूम्रपान और अन्य परेशानियां पैदा करने वाली चीज़ों से बचें। अपने शरीर को संक्रमण से लड़ने में मदद करने के लिए पर्याप्त नींद लें, आराम लें।